हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फीटल डॉपलर मशीन के बारे में। ऐसा नहीं कि ये मशीन सिर्फ हॉस्पिटल में यूज़ किया जाता है, नॉर्मल लोग ही घर पर या प्रेग्नेंट लेडी घर पर भी यूज़ कर सकते हैं। ये कब यूज़ किया जाता है, चलिए देखते हैं। बेबी के हार्ट बीट सुनने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। प्रेगनेंसी दौरान किसी को बहुत ज़्यादा दर्द है तो बेबी की कंडीशन कैसी है वो जानने के लिए यूज़ किया जाता है। जब डॉक्टर के पास हम लोग जाते हैं तब ज़्यादा से ज़्यादा एक दो ही लोगों को डॉक्टर के चैम्बर में आने के लिए कहा जाता है, हार्ट बीट सुनने को मिल जाती है। तो नाना नानी, दादा दादी और फैमिली मेम्बर्स को हार्ट बीट बच्चे की सुनाई नहीं मिलती है, तो उसके लिए आप घर पे भी मशीन मंगवा के उनको सुना सकते हैं ताकि वो भी खुश रहे। तो मैं हूँ डॉक्टर गोपाल साकरे, डॉक्टर साकरे व्लॉग्स में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। वैसे तो ये मशीन पुरानी है, मैंने इसे 6 महीने यूज़ किया है। फिर बाद में इस प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू देना अच्छा समझा, क्योंकि कभी कभी नई मशीन खरीद लेते तो वो अच्छी नहीं निकलती है, बैटरी का इशू आ जाता है, कनेक्शन का इशू आ जाता है। तो इसकी वजह से हमने इस्तेमाल किया है पहले 6 महीना, बाद में इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दे रहे। तो ये अच्छी मशीन चल रही है 6 महीने से। ये है डॉक्टर ओडिन का फीटल डॉपलर मशीन। बॉक्स के अंदर देख लेते हैं। एक डिस्प्ले मशीन है और दूसरा एक प्रोब है, दोनों साथ में अटैच है। एक यूएसबी प्रोब है, यूएसबी केबल को अटैच कर लेते हैं मशीन के साथ। यहाँ पे देख सकते हैं टाइप सी पोर्ट है, दोनों को करते हैं अटैच। यहाँ पे प्रोब है और मिडल में एक ऑन ऑफ का बटन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं मिडल में। और ये प्रोब से यहाँ पे हार्ट रेट बच्चे की डिटेक्ट होती है। यहाँ पे वॉल्यूम के बटन है दोनों बाजू में, ये वॉल्यूम कम करने का बटन है, देख सकते हैं आप। 6, 5, 4, 3, 2 और ये वॉल्यूम अप करने का बटन है, बढ़ाने का। यहाँ पे 8 तक लिमिट है इसकी। स्पीकर है यहाँ पे इनबिल्ट और नीचे बैटरी कंपार्टमेंट है पीछे की तरफ। यहाँ पे चार्जिंग भी कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ है हेडफोन लगाने का पोर्ट है यहाँ पे, इससे आप ईयरफोन से लगा के सुन भी सकते हैं हार्ट बीट बच्चे की। मशीन को थोड़ा बाजू में रख लेते हैं। बॉक्स के अंदर और क्या है देखते हैं। केबल है, चार्जिंग करने का पोर्ट है। मशीन को अच्छी तरीके से रखने के लिए अच्छे से पैकिंग की गई है ताकि कुछ डैमेज ना हो जाए ट्रांसपोर्टेशन के टाइम पे। अब हम देखेंगे किस तरह से ये मशीन यूज़ किया जाता है। जब हम डॉपलर को प्रेग्नेंट वुमेन के पेट पर जेली लगाकर प्रोब रखते हैं उसके ऊपर, तो 2 प्रकार के आवाज़ सुनाई देते हैं। क्योंकि बेबी जो रहता है पेट के अंदर, तो वो एक थैली में रहता है और उस थैली में बहुत ज़्यादा पानी रहता है, तो उस पानी का आवाज़ आता है, तो उसको यूटेराइन शफल कहते हैं। और दूसरा जो आवाज़ आता है लबडब, उसको हम बेबी के हार्ट बीट कहते हैं। चलिए अब हम वो आवाज़ देखते हैं। तो ये सुनने का सही समय कौन सा है? जब मदर की हलचल कम हो या बेबी की हलचल ज़्यादा हो तब ये सुन सकते हैं, और 12th वीक के बाद ही ये सुन सकते हैं। उससे पहले बहुत ही कम कंडीशन में ये सुनाई देता है। तो पोजीशन कौन सी होना चाहिए मदर की ये सुनने के लिए? पीठ के बल पर सोकर भी सुन सकते हैं और कुर्सी पर बैठकर भी सुन सकते हैं। तो प्रोब कहाँ रखना चाहिए? नॉर्मल लोग ज़्यादा जान नहीं पाएंगे कि बेबी का पीठ किस तरफ है और सर किस तरफ है, तो आप यहाँ पे दिखाए गए साइड पे आप प्रोब लगाकर चेक कर सकते हैं और हार्ट बीट सुन सकते हैं। तो ये थी दोस्तों फीटल डॉपलर के बारे में डिटेल वीडियो। प्रेगनेंसी टेस्ट घर पर कैसे करें इसका भी वीडियो अपने चैनल पे है, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो ये वीडियो पसंद आई तो दोस्तों लाइक करें। जनरल मेडिसिन नॉलेज के लिए डॉक्टर साकरे व्लॉग्स को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी अच्छी खासी हेल्थ रिलेटेड नॉलेज रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।